गुजरात के इस गांव में हर कुत्ता है करोड़पति, जाने क्या है वजह। नई दिल्ली, अब सिर्फ इंसान ही नहीं बल्कि कुत्ते भी करोड़पति हो चले हैं। जी हाँ, आपने सही पढ़ा। यह कुत्ते किसी अमीर मालिक के पालतू नहीं बल्कि गलियों में घूमने वाले आवारा कुत्ते हैं, जिनकी संख्या 1 या 2 नहीं बल्कि 70 है। यह करोड़पति कुत्ते गुजरात के हैं, जिन्हें वक्त से खाना और लड्डू खिलाए जाते हैं। कुत्तों के लिए यह खाना कहीं बाहर खुले में नहीं बल्कि एक बहुत बड़े किचन में बनता है, जिसका नाम है रोटला घर। दरअसल गुजरात के जिले मेहसाणा में एक गांव है पंचौत। इस गांव में सदियों पुरानी परंपरा है कि अपने नाम की कुछ जमीन जानवरों के संरक्षण के लिए दान की जाए। इन जमीनों का जिम्मा यहाँ मौजूद एक संस्था, मदनीपति कुतारिया ट्रस्ट, संभालती है। इस ट्रस्ट के पास फिलहाल 21 बीघा जमीन मौजूद है। इन जमीन की कीमतें पहले काफी कम हुआ करती थीं, लेकिन अब राधनपुर मेहसाणा बाईपास बनने के बाद 1 बीघा जमीन की कीमत लगभग 3.5 करोड़ रुपये हो गई है, यानी 21 बीघा जमीन की कीमत लगभग 73 करोड़ हुई। इस हिसाब हर एक कुत्ता लगभग 1 करोड़ का मालिक है। वहीं इन्हें दान करने वालों ने अभी इस महंगी हुई जमीनों पर अपना हक नहीं जताया है और कुछ मालिकों ने करोड़ों की जमीन का लाखों टैक्स ना भर पाने की वजह से यहाँ दान ही कर दी है। इस 21 बीघा जमीन से सालाना आने वाली राशि को यहाँ पल रहे कुत्तों के लिए खर्च किया जाता है। रोटला घर में रोजाना महिलाएं इन कुत्तों के लिए 20 से 30 किलो आटे की रोटियां बनाती हैं। आपको बता दें, यहाँ सिर्फ कुत्ते ही नहीं बल्कि बाकी जानवर और पक्षी भी रहते हैं।